तो दोस्तों आज इस ब्लूटूथ में मैं आपको बताऊंगा कि इसमें क्या प्रॉब्लम है। एक्चुअली में ये कनेक्ट होता है लेकिन इसकी आवाज़ जो है ना बहुत कम आती है। होता है ऐसा, ज़्यादा दिन यूज़ करने के बाद जो है ना ये प्रॉब्लम आता है। तो मैं आपको बताता हूँ कि आखिर इसमें क्या प्रॉब्लम है और ये कैसे सही करेंगे। अगर आपके पास भी ब्लूटूथ हो और उसमें आवाज़ कम आ रही हो तो इस वीडियो को देखिए, हम इसको कैसे फिक्स करते हैं। पहले मैं इसको कनेक्ट करता हूँ, फिर आगे मैं आपको कंटिन्यू करके दिखाता हूँ कि हम इसको कैसे सही करेंगे। वीडियो लंबी होगी तो हम वीडियो को कट कर देंगे। ये कनेक्ट हो चुका है। जैसा कि मैंने आपको बताया था ये सही है। बस इसमें जो है ना सिर्फ प्रॉब्लम ये है, इसका साउंड बहुत कम आ रहा है। तो अगर ब्लूटूथ में साउंड बहुत कम आए तो देखिए क्या होता है, जिसकी वजह से साउंड बहुत कम आ रहा है। अब यहाँ से भी आवाज़ आपको नहीं सुनाई दे रही होगी क्योंकि साउंड कमती है। ये देखिए इसमें कितना साउंड कमती है। तो मैं वीडियो रोक के थोड़ा देर चेक किया था। देखिए ये जो ऊपर में जो ये जो देख रहे हैं, जो जाली नुमा जो लगा स्टील का, धूल से बचाने के लिए ताकि अंदर में कचरा उतर ना जाए, यही जो है ना जाम हो जाता है, जिसकी वजह से जो है ना आवाज़ बाहर नहीं आ पाती है। अभी देखिए या तो इसको साफ़ कीजिए, लेकिन साफ़ करने से भी नहीं होता, इसको निकालना ही पड़ता है क्योंकि डबल रहता है इसमें। देखते हैं, मैं खोला था, ये साफ़ है। तो ये देखिए एक टीना नीचे गिर गया है, इसको खोलता हूँ, मैं आपके सामने दिखाता हूँ। उड़ गया था वो। ये देखिए ये डबल इसमें जाली लगा है। एक तो इधर है, एक टीना है और एक ये कपड़े का है। तो अभी देखिए आवाज़ कितनी बढ़ गई है, काफ़ी आवाज़ है अभी दोनों ही में। तो किसी भी एयरबड्स का जो है ना कनेक्ट होने के बाद भी अगर उसमें समझ लीजिए साउंड कम आ रहा है, आवाज़ सही से नहीं आ रही है, तो उसका जो ये जो होता है ना ऊपर से जो जाली दिया रहता है, एक कचड़ा से जो है ना ये पूरी तरह से जाम हो जाता है, जिसकी वजह से जो है ना आवाज़ बाहर नहीं आती है। आप इसको निकाल दीजिए या इसको बढ़िया साफ करके फिर दोबारा वो जाता नहीं है क्योंकि मैं ट्राई किया हूँ। तो बेटर है कि उसको निकाल ही दीजिए, कोई मुश्किल नहीं है। तो फिर आपका जो है ना एयरबड्स वो सही हो जाएगा।